अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये एक अमेज़ॉन टैबलेट था, उसकी बैटरी है। क्योंकि इसका जो रिसाइकलिंग टाइम होता है 2 साल या 3 साल वो काम कर चुका है, बाकी आगे इससे काम नहीं करता, कमज़ोर हो गई है। चार्जिंग में जब सेट लगाते हैं टैबलेट तो काम करता है, बाकी काम नहीं करता। इसके लिए हमें करना ये होगा कि ये जो ओरिजिनल बैटरी है, हमें इसकी जो इसका मेन सर्किट है ये हमें इस पे लगाना होगा। सही है, तो इस तरीके से हम इसको रिप्लेस करेंगे। ये तरीक़ेकार है इसका, आप भी जो है ना साथ देखते जाएं। ये हमने इससे निकाल दी। अब तरीका कुछ बस इसका सिंपल सा है, इतना वो भी नहीं है। तो ये हम ठंडा इसको लगाएंगे क्योंकि ये नेगेटिव है। सही है, हमने लगा दिया इसको, और गरम हमने इसको लगा दिया। ये हो गया गरम। इस तरीके से ये जो बैटरी है हमने रिप्लेस कर दी। तो एक सिंपल सा आसान सा तरीका है ये, इसका सिंपल आसान सा आप कर सकते हैं इसको खुद। और ख़्याल रखिए कि तरीके से आप इसको जो है ना, यानी सर्किट बैटरी की पॉजिटिव या नेगेटिव आपस में शॉर्ट ना हो जाए, ये इसका सिंपल तरीका है। ये हमने लगा दी, इस पे टेप लगाएंगे तरीके से। तो ये प्रोसेस तरीक़ेकार था। ये इसकी पुरानी बैटरी थी, हमने इससे निकाल दी, और ये हमने इसके लिए नई बैटरी जो है बिल्कुल सही 3000 वाली बैटरी जो हमने इस पर फिट कर दी। ये बिल्कुल इंशाल्लाह सही काम करेगी। ये आप इस तरीके से जो है ना इसे टेप लगाएं। सही है, क्योंकि ये काफ़ी हसास काम होता है, आपस में जो लाइनें हैं शॉर्ट होने का ख़तरा होता है, तो इसके लिए आप ये लगाएं। सही है, और फिर इसके लिए भी बेहतर ये है कि आप इसके ऊपर भी जो है टेप लगा दें, तो ये बेहतर रहेगा। ये देखो, इस तरीके कार को आपने अप्लाई करना है। कुछ इतना महंगा नहीं है, आम आपने ये तरीका जो है ना अपनाना है। तो ये देखो हो गया, बस ये सिंपल सा तरीका था।